आज हम बात कर रहे हैं एक बहुत ही बढ़िया कफ एक्सपेक्टोरेंट के बारे में जिसका नाम है एस्थाकाइंड। एस्थाकाइंड को मैनकाइंड द्वारा इंडिया में बनाया जाता है। ये 100 ml की पैकिंग में आता है और इसका प्राइस है 84 रुपीज़। एस्थाकाइंड एक बहुत ही बढ़िया एक्सपेक्टोरेंट सिरप है जिसका उपयोग गीली खांसी में, जहाँ पर कफ होता है, खांसी में म्यूकस होता है और गाढ़ा फ्लेम होता है, ऐसी कंडीशन में एस्थाकाइंड को डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब किया जाता है। एस्थाकाइंड में 3 मेडिसिन का कॉम्बिनेशन होता है। इसमें है टर्बोटोलिन, ब्रोमेक्सिन एवं गुआफेनेसिन। टर्बोटोलिन एक ब्रोंको डायलेटर है जो हमारी सिकुड़ी हुई श्वास नलियों को डायलेट करता है, चौड़ा करता है और कफ को निकालने में मदद करता है। साथ में ब्रोमेक्सिन एक म्यूकोलिटिक और म्यूकोकाइनेटिक है, मतलब ये गाढ़े जमे हुए कफ को, फ्लेम को पतला करता है और उसको बाहर निकालने में मदद करता है। साथ में गुआफेनेसिन एक एक्सपेक्टोरेंट है जो जमे हुए बलगम को बाहर निकालने में मदद करता है। इस तरह से तीनों ड्रग मिलके एस्थाकाइंड को एक बहुत ही बढ़िया कफ सिरप बनाते हैं जो छाती में जमे हुए कफ को, लंग में जमे हुए कफ को, कंजेशन में जमे हुए कफ को निकालने में बहुत ही मदद करता है। डॉक्टर जनरली एस्थाकाइंड सिरप को 10 ml दिन में 2 से 3 बार लेने की सलाह देते हैं। आप एस्थाकाइंड सिरप को खाने से पहले भी ले सकते हैं या खाने के बाद भी ले सकते हैं। वैसे तो एस्थाकाइंड सिरप एक काफ़ी सुरक्षित मेडिसिन है, फिर भी कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट जैसे कि उल्टी होना, सर में दर्द होना, पेट में दर्द होना, गैस हो जाना, आपकी हार्ट रेट बढ़ सकती है या आपके हाथों में कंपन हो सकता है, इसको ट्रेमर्स बोलते हैं। ऐसे कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट कभी कभी कुछ लोगों में देखे गए हैं। वैसे तो साइड इफ़ेक्ट काफ़ी जल्दी ख़त्म हो जाते हैं, लेकिन अगर ये साइड इफ़ेक्ट कंटिन्यू रहते हैं तो आपको अपने डॉक्टर से संपर्क कर लेना चाहिए। एस्थाकाइंड सिरप शुगर फ्री होने की वजह से डायबिटीज़ के जो पेशेंट हैं उनके लिए भी काफ़ी सुरक्षित है। मैं आशा करता हूँ आपको एस्थाकाइंड के बारे में काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी। अगर आप डॉक्टर की सलाह से एस्थाकाइंड सिरप का उपयोग करेंगे तो आपकी कफ वाली खांसी बहुत जल्दी ठीक हो जाएगी और आपको 3 से लेकर 5 दिन में आराम हो जाएगा। धन्यवाद।